हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल विथ अनदर वीडियोस। आज हम बात करेंगे कि आप अपने YouTube वीडियोस पे इस तरह के फनी साउंड इफ़ेक्ट कैसे डालें। जो चाय पीने वाला है गुस्सा करता था, डांट देता था, तो इन चीज़ों को सीखने में बहुत काम आया। नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको YouTube पे चले जाना है। YouTube पे जाने के बाद सर्च करना है, आपको सर्च कर लेना है साउंड इफ़ेक्ट फॉर YouTube। जैसा कि मैं कर रहा हूँ, आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा है। सर्च करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा गाइस। आपको राइट साइड के 3 डॉट पे क्लिक करना है। राइट साइड के 3 डॉट फिल्टर वाले ऑप्शन पे चले जाना है। उसके बाद क्रिएटिव कॉमन्स में चले जाना है। देन आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आप इसमें से कोई भी वीडियोस अपने YouTube वीडियोस साउंड के लिए यूज़ कर सकते हैं। गाइस, ये सभी साउंड नो कॉपीराइट्स हैं। ऐसा साउंड डाल के आप अपने YouTube पे अपलोड कर सकते हैं। साउंड से इफ़ेक्ट डाउनलोड करने के लिए आपको शेयर पे चले जाना है। शेयर में जाके आपको वीडमेट वाले ऑप्शन पे जाके वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपके पास वीडमेट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया। और आप YouTube के लिए नो कॉपीराइट फनी मेम्स वीडियोस डाउनलोड करना चाहते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। गाइस आप वीडियो देखने के बाद लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fake now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find a way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and die.